हेलो फ्रेंड्स, आज बारिश चालू है इधर, आप देख सकते हैं। तो क्या हुआ है, ये गाड़ी है एक पीछे आपको दिखाता है मैं। हाँ। ये गाड़ी देखी, ये दस चक्का टायर है। ये देखा क्या, ये गाड़ी क्या हो रहा है, गियर आवाज़ मार रहा है, सेकंड गियर। तो उस गाड़ी के पास हम जाएंगे, फिर उसको काम शुरू करेंगे। क्यों सटक रहा है गियर और आवाज़ भी मार रहा है, खर खर बज रहा है गियर डाल के। तो उसका हम खोलेंगे और उसको देखेंगे, आपको दिखाता है। तो चलो आगे जब आपको गाड़ी भी दिखाता है पूरा, तो चलो। तो हम उस गाड़ी के पास जाते हैं अभी। तो चलो आपको दिखा जा रहे हैं हम उस गाड़ी के पास। आप देख सकते हैं मिस्त्री हमारे सब। ये गाड़ी का इंजन काम किया है पूरा। ये उसका ड्राइवर है। आपका नाम बोलो। साजिद मलंग शेख। हाँ, ये इनकी गाड़ी है, इसका इंजन काम किया है, आप देख सकते हैं। अभी ये गाड़ी के पास हम जाएंगे। ये गाड़ी, ये देखें, ये 10 चक्का है, 25-18 गाड़ी है। ये देखें आप, ये स्पैनर सेट लिया है इधर, पूरा ऑयल बिल छोड़ा है, आप देखें। तो इसको हम नीचे लेंगे, ये गियर बॉक्स आप देख रहे हैं, इसको हम नीचे लेंगे। तो पहले जॉइंट खोल दे हमें, तो आगे का नट खोलेंगे, फिर इसको नीचे लेंगे। ये आपको दिख रहा है, इसके ऊपर हम वो गियर को नीचे लेंगे। तो चलो मैं खोलने को स्टार्ट कर देता है। जॉइंट खोल दिए है। अभी हम ये निकालेंगे, ये स्विच निकालेंगे, ये निकालेंगे डंडा गियर का, एक क्लच सिलेंडर निकालेंगे बाहर, फिर 12 नट रहते इसको, वो भी निकालेंगे हम। तो चलो मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ। अभी ऐसा मोबाइल पकड़ने को नहीं आता मुझे, और खोलने को भी नहीं आता, तो मैं पॉज करके खोलता हूँ। तो इसका पूरा कंप्लीट खोल दिया है अभी। इसको हम, ये दिख रहा है आपको ये गाड़ा, इसके ऊपर नीचे लेंगे। अभी आपको दिखाते हैं हम कैसे नीचे लेंगे। तो चलो दिखाते हैं आपको। हमने इसको इधर खड़ा करने का है अभी। इसको ऊपर खड़ा करके इसको हम छुट्टा करेंगे। अभी खाना पीना खा के आए हैं हम, अभी इसको हम खोलेंगे। आप देख सकते हैं, ये साजिद शेख कैसे दिखता है। हाँ, ये साजिद शेख है। तो इसको खड़ा करेंगे हम।
तो इसको हम खोलेंगे अभी, आप देखिए। सेकंड गियर निकाल लेंगे हमको। पहले टॉप गियर निकालेंगे, एक गियर टॉप गियर है, इसकी बॉल गिरनी नहीं चाहिए अंदर, वो तो बहुत लफड़ा होता है। इसको एक एक करके निकालते हैं। ये 15 बॉल रहते, 15 बॉल निकालते। ना है फिर लॉक पकड़ से लॉक निकालेंगे। ये लॉक पकड़ हमारे पास एक ही है, इसी से हम दूसरे अंडर लॉक पकड़। तो ये लॉक पकड़ ज़रा सीधी वाली, तो उल्टी वाली लाएंगे, फिर इसको निकालेंगे। तो क्या होता है, निकालने के बाद देखेंगे, आप दिखाएंगे। वायर आपली कामाची असेल ना सगळी खाली पडले गोळा करून ठेवा कामाची जरा इसमें प्रॉब्लम हो रहा है, आप जरा खींच लेके इसको निकालें। खींच के डालो छोटा वाला। तुम्ही सांगते ना सगळं झालं सोने बसली की कुछ बात टाइट रहते हैं लॉक, इधर से दिला चलो। बाहर निकल के नीचे से डालो। नीचे से घूमने मत दो, इधर आओ। खिलाओ मत उसको, रहने दो। लॉक की पेज पे जो है ना जरा खराब है, इसकी वजह से तकलीफ आ रहा है। इसको निकाल दिया, इसका निकाल आए। सोने इसको हम बाहर लाईट आपल्याकडे इकडे ठेवतो आतमध्ये इसको हमने निकाल दिया है। इसका कोई लेना देना नहीं हमारा। बरेच पान आहे आता जो ये गियर है, ये गियर तो इसको ही निकाल। होय, किती सही कसं काय बरं तो निकाल हा 250 असतं, 250 लय कमीच लागा
मग इंस्टाला फॉलोअर्सची 1000 आहेत. इंस्टाला माहीत 5000 आहे. ना हो? बघ की उघडून. काय डी इंस्टाला? सॅम जाधव. इथेच. काढ, काढ. जगत. हा? ते आता कुणी टाकला असं ना त्याचं उघडलंय का नाही? काय तू बोल काय आवाज आहे? फोन लावतो बाहेर राहायची. काय झालं? पॅकिंग बरं सर. इम्रान भाईचं लावून गेला राव, का बरं? हे काय ठेवलं? अरे बस पाऊस येतो चल, आठ ठेवू दे. ते फॉर्म करतो चल. पान नाही पडलं पाहिजे. पडलं तर पडलं थोडं. चला. यही गया अच्छा लगता है. ठोक्यात आहे. जो इसके पॉइंट रहेंगे ये हमें चेंज करना है. इसकी वजह से आवाज़ मार रहा है. आवाज़ मार रहा है सटक. अंदर बॉल रहते हैं, बॉल निकलने का मला गावला वही नाक बाहर आए.
ये साइंक्रो रिंग हमको चेंज करनी है, साइंक्रो रिंग, इसकी वजह से आवाज मार रहा है सेटअप का। तो इसको हम बदली करेंगे, ये और ये गियर का व्हील इस साइड का, ये रिंग, इसको हम चेंज करेंगे। तो चलो आगे दिखाते हैं हमको। तो तब तक के लिए जय हिंद।